HP का ये इंक टैंक प्रिंटर है। इंक टैंक 750 मॉडल है। इसका ये टंकी है, इसको हम वॉशिंग के लिए लेके जाएंगे। अभी ये वॉश करेंगे। टंकी खोलना पड़ता है उसके लिए। ये देखो पूरा खोल दिया है। खोलने के बाद क्या है, हमको इसको वॉशिंग करना, वॉशिंग करने के बाद फिटिंग करना, फिर ये मशीन चालू हो जाएगा। वीडियो को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, मेरे चैनल को आगे बढ़ाएं। थैंक यू, धन्यवाद।